This week on Fight Back, we unearth a land racket where anyone in the country can be passed off as a farmer with fake documents and certificates. That's a Fight Back exclusive. As frauds continue to rise, Corporate Affairs Minister Sachin Pilot says that the government will show zero tolerance towards fraudulent companies raising money illegally. That's another Fight Back exclusive. And like always, we redress all your consumer durables, telecom, insurance, and online shopping related grievances. Hello and welcome to Fight Back. I'm Vivek Law. This is the show where we not only redress your grievances, but also expose economic criminals and frauds that could seriously harm your money. We have repeatedly exposed how the real estate sector remains the den of illegal activities. Our special investigation now unearths how sale of agricultural land to fake farmers has become a flourishing business that is spreading its tentacles across the country. Fight Back exposes a complex web of lies where some builders entice potential buyers to purchase agricultural land at cheaper rates by providing bogus farmer certificates and lucrative financing. Prerna Barua and Saloni Shukla blow the lid off a booming business that is following no norms. With real estate prices hovering around historical levels in most urban areas, traditional property investors are looking at other viable options. While agricultural land in India may not weigh too heavy on your pocket, it could also be a source of tax-free income. But before you invest in an agricultural land, you need to be aware of the legal hurdles that might turn out to be a nightmare, even before you can own a piece of the lush green land. Almost all state laws allow only ancestral farmers to buy or sell agricultural land. In order to protect agriculturists, legislations in each state in India mandate that agricultural land can only be used for agricultural or cultivation purposes. The state laws also outline that agricultural land can neither be treated as a weekend home nor can a holiday home be built over the agricultural land. A holiday home built over an agricultural land is subject to demolition by the local collector or tehsildar. But Fight Back special investigation has unearthed that a clutch of builders are enticing many gullible investors into acquiring agricultural plots at cheaper rates by providing bogus farmer certificates. Potential buyers are bracketed as agriculturists even if they are not one. In fact, builders assure buyers to offer farmer licenses from states like Rajasthan and Madhya Pradesh. Fight Back's investigation also unearths how builders are offering investors with lucrative financing and enticing them into buying a land which a common man cannot legally buy. More than 1,000 acres of land in Lunavala. Okay, what's the payment like? The payment schedule is 30% you have to pay down payment will be 30% and rest you can pay by 0% interest free EMI of 12 to 24 months. Okay, it's a interest free because you can't get a loan on this property because it's a Gram Panchayat pass loan, Samiti pass project. But why can't I get loan from a bank? गांव से जो ग्राम पंचायत से समिति से पास हुआ प्रोजेक्ट है तो उसमें बैंक लोन नहीं देते हैं. तो मतलब जैसे इसको बोल सकते हैं कि एग्रीकल्चर लैंड है ना? यस, एग्रीकल्चर लैंड, करेक्ट. तो एग्रीकल्चर प्लॉट है, जैसे कल को अगर मान लो मुझे किसी को थर्ड पार्टी को ट्रांसफर करना पड़े या जो भी है, तो मुझे फार्मर सर्टिफिकेट चाहिए पड़ता है. करेक्ट, अगर आप प्लॉट लेते हैं तो आपको फार्मर सर्टिफिकेट चाहिए. आप ही लेते हैं तो वो आप चाहिए तो हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे अगर आपको चाहिए तो. अदरवाइज बाहर से भी बन जाता है, इजीली बन जाता है. वो लोग आपको कुछ 75 to 80,000 आपको चार्ज करते हैं, वो काफी इजीली बन जाता है. फार्मर सर्टिफिकेट तो इंस्टीट्यूट है, काफी ऐसी ऑफिसेस लेकर बैठे हुए, उनका काम ही हुआ है फार्मर बनाना लोगों. तो आप कर सकते हैं, हम भी करवाते हैं, बट वो लोग जो करते हैं वो लोग, हम लोग एमपी से करवाते हैं तो हमारे चार्जेस थोड़े हाई हैं. वी चार्ज 1,00,000 रुपये अराउंड. तो आप चाहिए तो हम भी बनवा के दे सकते हैं, अदरवाइज हम आपको नंबर प्रोवाइड कर देंगे आपको. अगर मतलब मुझे फार्मिंग करने के लिए नहीं, सर्टिफिकेट आपको लीगल सर्टिफिकेट से लीगल इट्स ऑल लीगल मतलब तो मैं कंस्ट्रक्ट कर सकती हूँ. आप अपने हिसाब से कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं. फिर आई वोंट बी एबल टू कंस्ट्रक्ट. करेक्ट करेक्ट. फॉर दिस ओनली यू हैव टू बी अ फार्मर. हमारा ऑथेंटिक है थोड़ा.
तो इसीलिए दैट इज वाई वी चार्ज बन लाइक एंड वी आर मेकिंग इट फ्रॉम एम पी दूसरे बिकॉज हमारे जो ओनर्स हैं उनकी काफी बड़ी लैंड है. दिस मीन्स दैट द सर्टिफिकेट विल से दैट आई एम डूइंग फार्मिंग इन मध्य प्रदेश. करेक्ट. मतलब थ्रू दैट यू कैन टेक यू विल गेट द सर्टिफिकेट ऑफ महाराष्ट्र. अगर आपके पास सर्टिफिकेट है महाराष्ट्र में कहीं भी लैंड ले सकते हो. ओके. कहीं पर आपको और किसी जगह पर लेना है फार्मर्स पर यहाँ पे तो आई वोंट बी डूइंग फार्मिंग राइट. आई एम लिविंग. नो यू डोंट हैव टू. इट इज ओनली अ लीगल टर्म कि आपको यू हैव टू बी अ फार्मर. आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए. आप फार्मिंग कर रहे हो नहीं कर रहे हो उससे कोई लेना देना नहीं. एक सर्टिफिकेट पे लोग कई जगह लेते हैं जिनके पास है पैसा. तो वो कोई इशू नहीं है. इट इज ओनली अ फॉर्मेलिटी कि आपको बस फार्मर होना जरूरी है सर्टिफिकेट होना जरूरी है. फार्मर सर्टिफिकेट का कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. मैम हमने इतने सारे प्लॉट्स बेचे हैं आपको ऐसे कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा. टेंशन मत लीजिए. यू जस्ट सॉ द पिच बीइंग मेड. हियर इज हाउ दिस एंटायर प्रोसेस इज कैरिड आउट. एजेंसीज हैव बीन सेट अप for the sole purpose of issuing fake documents and generating bogus farmer status certificates to facilitate the land purchase. Ma'am, aap farmer certificate banate hain kya? Kya hai process farmer certificate? Isko banana hai. Mujhe banana hai. To hum log ko actually land khareedna tha. To humko kisi ne bola ki aapko farmer certificate banwana padega. This is the procedure. हाँ 70,000 रुपये लेंगे आप. हाँ, ये कितने टाइम में आप बना सकते हैं ये? 2 से 3 महीना लगते हैं. 2 से 3 महीना. हाँ और उसमें हम 70,000 में आपको लैंड देते हैं. अच्छा, राजस्थान में लैंड लेते हैं आपके नाम पर एक पर लैंड देते हैं. अच्छा फिर आपको 7/12 एक्सट्रैक्ट मिलता है. 7/12 का उतारा. हाँ और भूमि प्रमाण पत्र. ये 70,000 में आपने बोला 10 गुंठा. हाँ, नाम. हाँ 10 गुंठा. अब तो वो मेरे नाम पे हो जाएगा. हाँ, 10 गुंठा राजस्थान का जमीन आपके नाम पे. अच्छा ये राजस्थान का मतलब फिर कैसे आप बना के देते हैं? मतलब जैसे वहाँ पे आपका जमीन है उस पे. हाँ, आप बनाएंगे. हाँ राजस्थान में आपके नाम के ऊपर हम जमीन लेंगे फिर उधर से सैलरी बन के आएंगे. हम लोग को भी जाना पड़ेगा वहाँ पे? नहीं सैलरी लेके आ जाएंगे. फिर आपको वो सैलरी हम राजस्थान में जाके रजिस्टर करते हैं. अच्छा तो उस सर्टिफिकेट के हिसाब से मैं राजस्थान में फार्मर हूँ. हाँ, तो राजस्थान में फार्मर हो जाएंगे. अच्छा तो जब आपको भूमि प्रमाण पत्र मिलेगा सैलरी का सर्टिफिकेट तभी आपको ऑन द बेसिस ऑफ दैट यू कैन परचेज एनी लैंड इन ऑल ओवर इंडिया एनीवेयर. अच्छा तो इसमें मतलब मुझे ऐसे कुछ प्रूफ नहीं करना पड़ेगा ना कि मेरे फादर या ग्रैंडफादर या कोई भी फार्मिंग से रिलेटेड है? नहीं. और मतलब अगर मुझे ये मिला तो मुझे दिस इज मुझे ये बनाना है बिकॉज मुझे लैंड खरीदना है. हाँ, तो मुझे फार्मिंग नहीं करना पड़ेगा ना? नहीं नहीं. मतलब मान लो कर को अगर कोई ऑडिट हुआ तो उन्होंने बोला कि नहीं आप फार्मिंग तो नहीं करते हो तो आप फार्मर कैसे हो? ऐसा कुछ नहीं है. पक्का ना? हाँ. हम लोग ने शॉर्टलिस्ट किया था एक लैंड लोनावला में बेसिकली. तो हम लोग जब उनके पास में गए ना तो उन्होंने बोला कि आपको एग्रीकल्चर लैंड खरीदने के लिए सर्टिफिकेट चाहिए होता है. क्यों चाहिए होता है ये? महाराष्ट्र में क्या रूल है अगर आप फार्मर नहीं है? अच्छा. तो आप लैंड नहीं ले सकते. एग्रीकल्चर लैंड नहीं ले सकते. अच्छा ऐसा रूल है. तो राजस्थान में ऐसे नहीं. राजस्थान में एनीबडी कैन परचेज लैंड. ओके. इसके लिए राजस्थान मीन्स वो 70,000 में आपको लैंड भी मिलेगा. और तो अगर मुझे वो लैंड बाद में बेचना हुआ तो वो मैं बेच सकती हूँ? हाँ आप बेच सकते. अच्छा पर हमारा एडवाइस क्या है कि वो बेचने का नहीं. अच्छा क्योंकि बाद में अगर कोई पर्सन ने इंक्वायरी की चेकिंग के लिए वो जो प्रूफ दिखाना पड़ेगा कि हमारा लैंड है फार्मर तो कैन शो दैट लैंड. हां ओके फॉर सर्टिफिकेट ऑन. हां सो द नेक्स्ट टाइम यू गेट टेम्प्टेड बाय एन ऑफर दैट साउंड्स टू गुड टू बी ट्रू Do remember that your deal could be nullified as it won't hold any merit on legal grounds. Time for a quick break, but coming up, what is the government doing about rising frauds? I speak to Sachin Pilot, Minister for Corporate Affairs. Keep watching Fight Back. If you want to register your complaint with us, call us on 022-4098-7444. You can also email us at fightback@btvin.com or follow us on Twitter at @fightbackbtv. You can also SMS us. Just type FB space with your complaint in the message box and send it to 0977-327-0010. We will help you fight back.